पर एक प्लेन से दूसरे प्लेन में फ्यूल कैसे भरा जाता है, इतनी ऊंचाई पर फ्यूल भरते समय नीचे क्यों नहीं गिरता, और तो और जब एयरपोर्ट पर फ्यूल को भर जाता है तो कुछ प्लेनों में हवा में फ्यूल क्यों डाला जाता है। चलिए जानते हैं। बता दें कि अगर आसमान में फ्यूल भरना हो तो दोनों प्लेनों को एक ही स्पीड में उड़ाना होगा। जो प्लेन फ्यूल को अपने अंदर कैरी करता है वह थोड़ी ऊंचाई पर उड़ता है। इस प्लेन में एक पतली लंबी ट्यूब लगी होती है जो दूसरे प्लेन की ट्यूब से ऑटोमेटिक लॉक हो जाती है। बाद में नीचे वाले प्लेन में फ्यूल भरा जाता है। और दोस्तों, हवा में फ्यूल भरने की जरूरत मिलिट्री एयरक्राफ्ट को होती है। लंबे सफर के दौरान जब इन प्लेन को दूसरे देश में उतरने की परमिशन ना मिले तब आसमान में ही रिफ्यूलिंग करनी पड़ती है। इस काम में काफी रिस्क होता है। छोटी सी गलती से बाद अकस्मात भी हो सकता है। क्या आप जानते हैं इन बड़ी